अलवर शहर में नगर निगम के सुपरविजन में सीवरेज लाइन के कार्य के दौरान पेयजल लाइन टूटने की शिकायतें सामने आई थी। साथ ही गड्ढे नहीं भरे जाने से आवाजाही मुश्किल हो रही है। इसे लेकर खबर का प्रसारण भी किया गया था। गौरतलब है कि गायत्री मंदिर रोड पर सड़क खुदाई के दौरान उपभोक्ताओं के कनेक्शन का पाइप टूट गया था। ऐसे में अब ठेकेदार द्वारा अपने स्तर से ही इसकी मरम्मत करवाई जा रही है। साथ ही सीवरेज पाइपलाइन डालने और जोड़ने के बाद गड्ढे को भरा जा रहा है। ठेकेदार विशाल का कहना था कि पुलिस लाइन रोड, गायत्री मंदिर रोड और कंपनी बाग क्षेत्र में कार्य किया जा रहा है। गौरतलब है कि भगवान महावीर जयंती के उपलक्ष्य में 30 मार्च को शोभा यात्रा भी निकाली जाएगी। इससे पहले गायत्री मंदिर रोड पर सीवरेज लाइन का कार्य पूरा करने का प्रयास है।